दोस्तों, क्या हाल है? कैसे मिजाज हैं? उम्मीद है आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। आप सब दोस्तों को मसूद गोंदल का सलाम पहुँचे। दोस्तों, हमारी आज की जो वीडियो है, ये सफ़र हमें किया था खामोश वाटरफॉल, खामोश आबशार वादी खरमंग से घांचे वादी के डिस्ट्रिक्ट सदर मुकाम खपलू तक। और ये सफ़र हमने अपने 2023 के सर्दियों के पहले टूर के दौरान किया था। और ये सफ़र दोस्तों हमने किया था 13 जनवरी 2023 को। दोस्तों, ये टोटल जो सफ़र है ये तकरीबन 126 किलोमीटर बनता है और उमूमन इसको तय करने में 4 घंटे का वक्त लगता है। तो चूँकि ये सफ़र हमने सर्दियों में किया था, तो जब हम खामोश वाटरफॉल से अपने सफ़र स्टार्ट किया तो स्नोफॉल हो रही थी और बहुत ज़बरदस्त मौसम था। और ये सारा सफ़र खामोश वाटरफॉल से लेके स्कर्दू खपलू रोड तक दरियाए सिंध के साथ है। और जब हम स्कर्दू खपलू रोड पे खरमंद वादी से हम राइट मुड़ते हैं घांचे साइड पे, तो वहाँ से ये सफ़र जो है फिर सारा शुरू हो जाता है दरियाए शयोग के साथ, जिसको कि मौत का दरिया भी कहा जाता है। दोस्तों, ये चूँकि सफ़र हमने सर्दियों में किया था, तो सर्दियों में तकरीबन सारे बाज़ार बंद थे, यहाँ पे इक्का दुक्का दुकानें खुली हुई थी। और इस सारे इलाके में एस्कॉम की जो सर्विसेज है वो जगह जगह 4G 3G 4G और वॉइस कॉल जो है वो अवेलेबल थी। तो सफ़र हमने बहुत एहतियात से किया क्योंकि सड़क पे स्नो जमी हुई थी, कई जगहों पे आइस बनी हुई थी। और जब हम खपलू पहुँचे तो रात का वक्त हो चुका था और रात के वक्त हमें मज़ीद एहतियात करनी पड़ रही थी, क्योंकि रात के वक्त हमें नज़र नहीं आ रहा था सामने के आइस जमी हुई है, हल्की हल्की लेयर या नहीं जमी हुई। क्योंकि अमूमन इन इलाकों में जब शाम के वक्त पानी जो होता है सड़क पे वो जम जाता है और वो आइस बन जाता है, जिसके ऊपर अगर आप गाड़ी तेज़ चलाते हुए आए और कहीं पे भी हल्की सी अगर ब्रेक लगाएं तो गाड़ी फौरी तौर पे जो है स्लिप होती है और यहाँ उसका दरिया वाली साइड पे जाने का चांस होता है और यहाँ उसका साइड पे जो है वो पहाड़ में लगने का चांस होता है। तो दोस्तों, ये सफ़र हमने बहुत इंजॉय किया और बड़ा हमें मज़ा आया, बहुत खूबसूरत नज़ारे थे। अगर आप भी इस वीडियो को देखेंगे तो आपको महसूस होगा कि बहुत खूबसूरत नज़ारे थे। बर्फ़बारी हो रही है हल्की हल्की खामोश वाटरफॉल से जब हमने सफ़र स्टार्ट किया, और दरिया साथ साथ है, सड़क पे भी बर्फ़ पड़ी हुई है। दरिया जो है वो दरियाए सिंध, उसमें भी उसके साथ जो पत्थर हैं उन पर बर्फ़ पड़ी हुई है, जो दरख्त हैं उनके ऊपर भी बर्फ़ पड़ी हुई है। तो बहुत खूबसूरत नज़ारा था और देखने से ताल्लुक़ रखता था। अच्छा दोस्तों, सर्दियों में जब आप इन इलाकों में टूर पे जाएं तो कोशिश करें कि ज़रूरियात ज़िंदगी की जितनी चीज़ें हैं वो साथ लेके जाएं, क्योंकि ना तो यहाँ पे कोई होटल आपको खुला हुआ मिलेगा खाने वाला और ना कोई रहायश वाला होटल मिलेगा आपको, क्योंकि पानी जम जाता है तो ये लोग बंद कर जाते हैं। और चूँकि कस्टमर नहीं होते इसलिए अमूमन दुकानें भी बंद ही होती हैं। तो कोई भी ज़रूरियात ज़िंदगी की, आपकी दवाई है आपको चाहिए, खाने पीने का सामान है, पानी है, कोशिश करें सारा आप स्कर्दू से लेके जाएं, क्योंकि हो सकता है इन इलाकों में सर्दियों में आपको ये सामान ना मिले। दोस्तों, हमारी आज की वीडियो हमारे खामोश आबशार खरमंग वादी से खपलू शहर तक के सफ़र का 9वां हिस्सा। दोस्तों, अगर आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली से सब्सक्राइब कर लें, ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करें आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। दोस्तों, वीडियो को मुकम्मल देखें और दुआ में याद रखें। बहुत शुक्रिया।